सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो कैसे हैं आप सब, बताइए ज़रूर कमेंट बॉक्स में यार, मेरी जेड फैमिली। सो आज जाना है मलाड बैक रोड साइड। तब तक साउंड एंजॉय करो यार इनलाइन 4 का। बैक रोड से मेरे को भी जाना था। हाँ लग रहा है यार, क्या साउंड दे रहा है। चेकिंग रहता है ना, स्टार्ट है। फोटो लेना साइड में लगाओ। ओके ओके ना। हाँ ठीक है, एक राउंड लेते हैं। हाँ एक राउंड लेते हैं आराम से, क्योंकि अब तो उतना कुछ नहीं सीन शॉट होता है भाई। बहुत लो है यार, बहुत ज़्यादा, मतलब लो और कंफर्ट चला के देखो यार, बहुत ही लाइट वेट है। और ये देखो ये कितना थोड़ा बल्कि लग रही है आगे से। हाँ बल्कि लग रही है, ये बहुत छोटा है। चला के देखो और भी मजा आएगा उसको। एक सेकंड रुक जाओ, इसका गोप्रो का थोड़ा मेरा कितनी मस्त कंफर्टेबल ये भी है।
कसम यार, मज़ा आ गया मेरे को इसको चला के। इसका ब्रेकिंग बहुत सही है। भाई से थोड़ा एक्सपीरियंस पूछते हैं, कैसा लगा ब्रो? रॉ है रॉ। ये कैसा है? हाँ अरे ये भी मस्त है, मेरे को कंट्रोलिंग क्या बात है इसका यार, बहुत सही है इसका ब्रेकिंग इसका बोले ना दी बेस्ट है यार। अभी तक मैंने जितना मतलब 10R से भी अच्छा इसका ब्रेकिंग दिया है। मेरे को लगा Z800 है पहले, नहीं ऐसा लगा। हाँ हाँ तो नक्की का है ना, तो पीछे का ये पतला है ना उसका, हाँ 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 वहाँ से मालूम। सो ये है GSX 750, कभी की मॉडल है? 2018। ओके, और ज़्यादा कुछ रन नहीं हुए गाड़ी गेस। कितना इसमें राइडिंग मोड से सब? हाँ ट्रैक्शन मोड है 3745। ओके 3745 यार। इसको चला के बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया मेरे को यार, एज़ कम्पेयर टू उससे पावर थोड़ा कम है इसका, बट यार बहुत सही है। और इसमें राइडिंग मोड्स दिया है? राइडिंग मोड्स नहीं है, नहीं है, ट्रैक्शन कंट्रोल है। वही दिख रहा था मैं जब भी गाड़ी भगा रहा था ना, तो ट्रैक्शन ऑन है ना। हाँ वही पावर डिलीवरी में थोड़ा कट आउट हो रहा था। और एग्जॉस्ट का नोट सुनाते हैं, एग्जॉस्ट इसका भी स्लिप ऑन लगा है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा स्मूथ साउंड आता है यार, दिल को खुश कर देता है। मैंने भी अभी सुना है और इसको चलाया भी, राइड करके पता भी चला इसका। एक बार सुनाते हैं आपको भी साउंड। अभी ये साउंड अपने में थोड़ा सुनते हैं एक बार, तो डिफ्रेंशिएट हो जाएगा क्या है क्या नहीं। ये तो बट ऑब्वियस थोड़ी सी लाउड ज़्यादा ही है। तो कमेंट डाउन साउंड कौन सा अच्छा लग रहा है। और पर्सनली तो मेरे को इसका स्मूथ लग रहा है, मेरा क्या बहुत ज़्यादा लाउड है, बहुत ही ज़्यादा है, मतलब हाथ से ज़्यादा लाउड है। सो इसका क्या एकदम स्मूथ लग रहा है। बाइक के ऑनर का इंस्टा आईडी इधर आता रहेगा, जरूर चेकआउट करो यार। अभी भाई की फर्स्ट सुपर बाइक, राइट? फर्स्ट सुपर बाइक। एंड बाय द वे नाम क्या है आपका? नदीम खान। ओके चलो फिर अभी हम लोग भी निकलते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा ही रहेगा। GSX 750 वर्सेस G900। सो अगर अच्छा लगा रहेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो। और भाई से एक बार एक्सपीरियंस पूछते हैं, भाई कैसा लगा इसको चला के? आपने भी चला? रॉ पावर ना, बहुत ही एनी टाइम इसके। चलो ब्रो, थैंक यू सो मच। हाँ मैं भी इधर से लेफ्ट ले लूँगा अभी। ओके चलो बाय। फोटो लेना है? ले जल्दी ले ले। फेस रिवील का करो। करूँगा कभी जल्दी। चलो थैंक यू सो मच गाइस फॉर वाचिंग दिस वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा। अगर अच्छा लगा रहेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर देना। चलो मिलते हैं।